तो उनको दिक्कत क्या हो रही है, उनको दोनों पैरों में दर्द जाता है और पेन उनको यहाँ से स्टार्ट होता है और ये दोनों पैरों में जाता है, इसमें भी और दोनों में भी। तो बेसिकली इनको बायलेटरल जो पेन है वो दोनों साइड में रेडिएट कर रहा है। तो अभी इनके जो L5S1 से ही इनको प्रॉब्लम लग रही है मुझे, तो उसी को ओपन करेंगे हम। ये छोड़ो, बस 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 बस। अब L5 को S1 से अलग करेंगे, स्पेस क्रिएट करेंगे दोनों में।